वीडियो लास्ट में बहुत ऐसे क्या देख रहे हो? क्या चाहिए तुम लोग को? आइसक्रीम। क्या 2 दिनों से आइसक्रीम ही आइसक्रीम खा रहे हो? क्या सर्दी हो गई तुम लोग को? आज के बाद कोई आइसक्रीम नहीं मिलेगी। पापा बस आज के लिए खिला दो ना। नहीं बोला ना? ए जी बस आखिरी बार। तुमको समझ में नहीं आ रही है? मम्मी यार ये पापा नहीं मान रहे, मुझे आइसक्रीम खानी है। मुझे भी आइसक्रीम खानी है। एक काम करें, पापा के पर्स में से चुपके से पैसे चुराकर अपन ही खुद आइसक्रीम लेने चलते हैं। हाँ सही बोल रही है, चल। ओए क्या कर रहे हो तुम लोग? तुम दोनों मेरे पैसे चुरा रहे हो? फिर तुम हमको आइसक्रीम क्यों नहीं खिला रहे हो? हमको आइसक्रीम खानी है। अरे नाटक करना बंद करो, आज आखिरी बार खिलाऊंगा, चलो। ये चलो। भैया 2 आइसक्रीम देना। ये लो खाओ। ओ भाई सपना देख रहे हो। ए पागलो, ये क्या कर रहे हो? क्या आइसक्रीम आइसक्रीम कर रहे हो? मैंने तुमको मना किया ना, कोई आइसक्रीम नहीं खाना है। चल सो जाओ। चिकी जब मैंने सोचू ये खड़ूस